हेलो दोस्तों, जय जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करते हैं आप लोग ठीक ही होंगे। और इस समय हम बटुक भैरव जी मंदिर पर हैं और इस साइड आपको दिख रहा होगा ये गणेश जी भगवान का मंदिर है जो बटुक भैरव जी महाराज के सामने है। और सर्वप्रथम इनकी पूजा होती है। और ये दोस्तों आप कहाँ से आए भैया? हनुमानगढ़ी। तो कहाँ रहते आप? पूरा थोड़ा परिचय बताओ दर्शकों को। हनुमानगढ़ी में रहते, वैसे प्रॉपर हम तिरुपति बालाजी रहते हैं। तिरुपति बालाजी, क्या बात है। सबसे मतलब धनाढ़ मंदिरों में तिरुपति बालाजी का मंदिर आता है। तो दोस्तों ये भी भाई है। तो भाई साहब वीडियो बहुत देखा और दर्शकों से यही आशा है चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हमारे बिगड़ क्षेत्र का ये मंदिर प्रसिद्ध हो और हर किसी को जानकारी हो। जय जय श्री राम, जय बटुकनाथ।